नमस्कार। अभी मैं इसमें यूज़ करने वाला हूँ ट्रांसफॉर्मर यूज़ करूँगा। इनको देखो, डायोड कैपेसिटर भी इसमें यूज़ कर रहा हूँ। इसमें कनेक्ट कर लिया है मैंने पहले से ही। अभी मैं इसे मल्टीमीटर से भी चेकिंग करूँगा। अभी तो मैं इसमें ये रिव्यू करने वाला हूँ। ये इस ब्लूटूथ स्पीकर एंड ये इसका नाम है गोल्ड AP55 है इसका मॉडल नंबर। और इस मॉड्यूल में ये 50-50 वाट की 2 स्पीकर लगा सकते हैं, लेकिन मैंने 20-20 वाट का 2 लगा दिया टेस्टिंग करने के लिए। एंड इसमें ये DC इनपुट देना है। 8 वोल्टेज से लेके 24 वोल्टेज तक DC इनपुट दे सकते हैं। तो अभी मैं इसमें ट्रांसफॉर्मर से के इसमें वोल्टेज देने वाला हूँ 24 वोल्टेज। ये 12 का है ट्रांसफॉर्मर है, 7 एम्पियर करता है इसमें। अभी मैं इसमें कनेक्ट करके दिखाऊंगा ये कैसे काम करता है। अभी देखना है, ये पहले मैं इसे टेस्टिंग भी कर लेता हूँ पहले कितना वोल्टेज आ रहा है। यहाँ देखना दोस्तों, इसमें देखना, इसमें ट्वेंटी 26 आ रही है। ये हद से ज़्यादा ही आ रहा है। ये 0-12 का ट्रांसफॉर्मर है, लेकिन इसमें ज़्यादा वोल्टेज आ रही है। मैं ये DC आ रहा है ये भी। अभी मैं AC भी चेकिंग करके दिखाता हूँ। AC करंट चेकिंग करता हूँ यहाँ पर। AC करंट दिखता है, देखो यहाँ पर AC दिख रहा है। AC करंट 18 वोल्टेज आ रही है। और यह DC करंट देखो, DC 24 वोल्टेज आ रही है। अभी देखना दोस्तों, इसमें 25 वोल्टेज आ रही है। इसमें मैं इनपुट देने वाला हूँ। देखो ये जल भी जाएगा, फिर भी मैं दूंगा टेस्टिंग करने के लिए। इसमें वोल्टेज नहीं आ रहा है। अब देखना दोस्तों, ये जल रहा है, ये आराम से। यहाँ पर देखो 24 वोल्टेज। वायर लूज है, कनेक्शन। Bluetooth mode. Connected. और शेयर करना, लाइक करना और सब्सक्राइब करना। फुल वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। और फुल वीडियो भी देख सकते हो, दूसरा भी है। और धन्यवाद दोस्तों।